उसको सामन तेरियाकी फिलेट करनी सिखाएंगे। इसमें यह है कि हमारे पास सामन है अबाउट 9 kg की, तो उसे हम फिलेट करेंगे और उसके हम आपको बताएंगे कि कैसे फिलेट करना है, प्लस उसके हम छोटे छोटे पीसेस बनाएंगे सामन तेरियाकी के लिए। इट्स अ ग्रिल्ड सामन तेरियाकी, दैट्स अनदर जापानीज डिश। थैंक यू। ये हमारे जापानीज नाइफ है जिसे हम सामन फिलेट करते हैं और साशिमी सुशी काटने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और दीज नाइफ्स आर ओनली वन साइडेड शार्प, इसकी एक साइड ही शार्प होती है, दूसरी साइड नहीं शार्प होती। अब हम इसे फिलेट करने लगे हैं, आपको दिखाएंगे कि इसे सबसे पहले हम चॉप द हेड ऑफ। ये हमने सामन का हेड काटा है। और अब हम इसके फिलेट करेंगे। ये सामन का फिलेट आ गया, वेरी नाइस फ्रेश सामन, बहुत अच्छा है इसका मीट। और इसी तरह अब इसके मिडल में ये बोन है, वी हैव टू टेक आउट दिस बोन्स। ये हमने इसका मिडल में जो बोन है वो निकाल दिया। इस बोन में जो मीट है इसे आप ग्रिल कर सकते हैं, बोन का मीट निकाल के हम ओनिगिरी बना सकते हैं, और सूप के लिए भी ये बहुत अच्छी है बोन। अब हम इसको इधर से ये इसका बिट निकालेंगे, ये क्लीन करेंगे इसे अब। ये इस बिट में बोन्स होती हैं, सो वी क्लीन दैट बिट नाइसली एंड सॉफ्टली। इसे काटें आप, अपने नाइफ को बिल्कुल फ्लैट रखें ताकि मीट ना कटे। हमने सिर्फ ये बोन्स निकालनी है। ये हमने सामन एक फिलेट कर ली, इसका होल फिलेट है, और इसमें इस जगह पे बोन्स होती हैं, दैट इज़ अबाउट 20 के करीब बोन्स होती हैं, ये हमने निकाल लिया। फिर ये फिलेट टोटली बोनलेस हो जाएगा। इसके लिए हम ये
टूल इस्तेमाल करेंगे बोन्स निकालने के लिए। ये अब हम बोन्स निकाल रहे हैं लाइक दिस। निकालते हैं और इसको आप हाथ के साथ फील करें, अगर कहीं बोन्स होंगी तो आपको महसूस होगी, चुभेगी। अब ये टोटली फिलेट बोनलेस है, इसमें अब आपको एक भी बोन नहीं नजर आएगी, बिल्कुल नहीं मिलेगी। इसे फिर आप मिडल में से काटेंगे। और इनके हम फिलेट बनाएंगे सामन तेरियाकी के लिए। ये हम फिलेट बना रहे हैं और सामन तेरियाकी। साथ साथ आप चॉप बोर्ड भी साफ करते जाए ताकि ये कि फिलेट जो है बिल्कुल साफ सुथरे। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। हमने सामन कैसे फिलेट की और इसके हमने छोटे फिलेट कैसे काटे सामन तेरियाकी के लिए। और नेक्स्ट टाइम हम आपको टेक्निक बताएंगे सामन सुशी काटने की टेक्निक। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़। Different varieties and different taste in sushi. Please do contact me and try sushi. Try to make sushi. That's a new food. That's a new wave. और लंदन में आप अगर मुझसे कांटेक्ट करना चाहें, प्लीज डू कांटेक्ट इफ यू नीड एनी टाइप ऑफ ग्रोसरी, एनी टाइप ऑफ जापानीज इंग्रेडिएंट्स टू मेक सुशी फॉर योर फैमिली और फॉर योर फ्रेंड्स और फॉर योर पार्टी। आई कैन डिस्पैच यू फ्रॉम लंदन any type of things you need. I can send you the mat, how to make rolls. I can send you the seaweeds. I can send you the pickles, everything, wasabi, vinegar, each and everything you need. You name it, I'll send you. My email address is akeel_benzer@hotmail.co.uk और मेरा मोबाइल नंबर है 00447711349161. Please do contact. Even you need any information, you can happily email me and I will reply you as soon as possible. Thank you. And I also thank you very much to One Dream TV. They give me a chance to come to you, to come on media and introduce myself.